हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग को देख पा रहे होंगे कि हमारे पास एक 1.3 एचपी का मोटर है। इसमें 1400 आरपीएम है। और इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ था, ये हमारे एचयू में लगा था। तो हम लोग जब गए थे तो उसमें कंप्लेन क्या मिला, हमारा एचयू जो था बंद था। हम लोग जब चेक किए तो हमारा मोटर पूरी तरीके से हीट हो चुका था। और उसमें हमारा मोटर जो था ओवरलोड में ट्रिप हो गया था। तो हम लोग जब इसका बेल्ट को रिमूव करके चेक किए तो उसी टाइम आप लोग देख सकते हो, इसको हम लोग घुमा रहे हैं तो इसके पुल्ली में से बहुत साउंड आ रहा है अंदर से। और इसका जो पुल्ली है देखिए कैसे लेफ्ट राइट होकर मतलब अंदर की तरफ चला जा रहा है। यानी कि इसका जो दोनों बेरिंग है बुरी तरीके से डैमेज हो गया है, इसीलिए इसमें इस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है।